स्वास्थ्य ही संपद। आजिकारी मनीष मैंने एत व्यस्त हो गले क्या पाखे समय ना निजर स्वास्थ्य प्रति जत्न नापी जहाँकि आमको आम खाद्यपेय नीतिदिनिया कर्म नीतिदिनिया व्यायाम एवं नीतिदिनिया जोटा कि आम शरीर निहाती जरूरी करने आम पारे समय ना जहाँफल आम दिनों दिन बहुत रोगग्रस्त हो पड़ुचे बहुत रोगर समस्या नहीं डॉक्टर पाखु जा पड़ी से बहुत बहुत टंका खर्च करा पड़ी। तो दर्शक बंधु से भाई एक समस्या होची कफ। साधारणतः कफ विभिन्न प्रकार थाए जेपरिक शुखिला कफ थाए थंडा जनित काश कफ थाए ज्वर होते आमको कफ होता है थंडारू। तो से दर्शक बंधु साधारणतः आम कफ समस्या मुक्ति पाइबापी डाक्तर माने पाखु परामर्श जाए डाक्तर माने किसी मेडिसिन सजेस्ट करते कि एथर निराकरण कफ सिरप पीवा को परामर्श दे था। कफ सिरप पीवा सत्वे बेले बेले समस्या दूर होना यह बेले बेले बढ़ी जाए। एथिपाई जदि आम किसी घर प्रतिकार करिपरिबा तेबे बहुत सुफल मिल पारिबो बोली मु आशा करुचे। जहाँकि आम घर करोना जिनिस बहुत सहजरे मिल जाइपे जोटा कि आम व्यवहार करी कफ समस्या बहुत शीघ्र निराकरण पाइपर। तो नमस्कार दर्शक बंधु ओडिया ऑनगोइंग चैनल को आपण मानक बहुत बहुत शुभेच्छा। आज स्वास्थ्य मंत्र मु आपण पाखु नहीं आसी एक समस्या जो रोग कि समस्त पाखापाखि होता है। वर्तमान शीत दिन चली जोटा कि वर्तमान ठंडा काश जनित समस्या बहुत लोक होता है। से कफ समस्या मुक्ति पाइबापी हेले जदि आम किसी घर उपचार करिपरिबा जो आम सहज मुक्ति पाइपर तो जाणीनवा से विषय किसी टिप्स जहाँकि मुझे आज जनवाक जाऊँगी जहाँकि आपण जीवन में बहुत सहायक होब। जदि आपको ये वीडियोटी भल लगे तेज एक लाइक करूँ और चैनल को सब्सक्राइब करूँ। आगू ये स्वास्थ्य जनित समस्या मुक्ति विभिन्न प्रकार स्वास्थ्य मंत्र स्वास्थ्य टिप्स आपण पाक नहीं आसबि जहाँकि आप जीवन को सुगममय कर। तो दर्शक बंधु तो डेरी नक आरंभ करवा। प्रथम उपचार होची आम प्रत्येक घरे तो उषुम पानी थाए मऊ पाखापाखि आम समस्त रखी था। तो एक काम करेंगे एक कप उषुम पानी रे 1 चामच महू को फेंटी दे आम जदि यह दिन को 2 ରୁ 3 थर पर्यंत पी था तबे बहुत खूब शीघ्र आमको कफ समस्या मुक्ति मिलता है। तेणुक जदि महू घरे भी न थाए आप बाहर दुकान भल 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 महू तो कंपनी बाहर कले ओरिजिनल महू ताको आनिकी व्यवहार करी उषुम पानी सहित जदि फेंटी पियंती तो निश्चिंत आराम पाइबे। द्वितीय हलदी जोटा कि प्रत्येक घरे आम रखी था किंतु तार उपकार विषय कहीं जान न था। हलदीर करकुमिन गुण कफ दूरकारी। यह 1 कप पानी रे 1 चामच बट्टा हलदी जोटा कि गोटा हलदी कहते ताको आम जदि टिके पानी रे बतुरे बाटी दवा तो से बट्टा टाइप रही जाए बट्टा हलदी सेटा प्राकृतिक हलदी थाए जोटा कि आमको बहुत रोग मुक्त करता से बटा हलदी सहित 1 कप पानी रे गोटे चामच तो नुहे जस्ट अल्प चुटकी जहाँ कहती गोटे चुटकी माने हाफ चामच गोटे चामच 4-5 भाग भागे गोलमरीच गुंड मिसई फेंटी दे ताको जदि किछि दिन आम पीबा तबे कफ समस्या निश्चिंत दूर हो पार। दर्शक बंधु मन रखिए बाहर लूज हलदी कि पैकेट हलदी व्यवहार न करिबा बहुत कम भल केवल कारण ए रोग जदि आजिकल बहुत कहूनी सब कंपनी खराब तथापि किसी व्यवसायी अच्छा जो मैंने कि मार्केट रे बहुत चालू हलदी बिक्री कर जो प्रिजर्वेटिव मिसाऊँ बहुत रंग केमिकल मिसाऊँ जहाँकि आम शरीर प्रति बहुत क्षतिकारक दयाकर से दूर रही भल हम। तृतीय अदा अदा जहाँकि आम प्रति घरे संपूर्ण भल भाव मिलता है। अदा चाहे अदा को प्रथम चाहे पकई अदा चाह प्रस्तुत करेंगे एवं से महू किसी पकई ताकू पी पारे। जदि आपन को सुखिला कफ होता है ताले यही अदा चाहे महू पीले
ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ଭଲ ଉପକାର ମିଳିଥାଏ ଏବଂ ଏହାର ବହୁତ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ମଧ୍ୟ ଆପଣ ମୁକ୍ତି ପାଇପାରିଥାନ୍ତି। ଚତୁର୍ଥରେ ହେଉଛି ରାତିରେ ଯଦି କାଶ କଫ ସମସ୍ୟା ହେଉଛି ତେବେ ଉଷୁମ ପାଣିରେ ପୁଦିନା ପତ୍ର ପକାଇ 10 ମିନିଟ୍ ରଖିଦିଅନ୍ତୁ ଓ ଶୋଇବା ପୂର୍ବରୁ ତାକୁ ପିଅନ୍ତୁ। ପୁଦିନା ପତ୍ର ତ ବଜାରରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମିଳୁଛି, ଆପଣଙ୍କ ଘର ମଧ୍ୟ ତାକୁ ଲଗାଇ ପାରିବେ। ବାଲିରେ ଯଦି ପୁଦିନା ଗଛର ଚେରକୁ ଆଣି ଲଗାଇ ଦେଇପାରନ୍ତି ତ ଭଲ ପୁଦିନା ପାଇପାରିବେ, ଫ୍ରେଶ୍ ପୁଦିନା ପାଇପାରିବେ। ତାକୁ ଯଦି କିଛି ଆଣି ପୁଦିନା ପତ୍ର ଆଣି ଆପଣ ରାତିରେ ପାଣିରେ ଉଷୁମ ପାଣିରେ ଯଦି 10ରୁ 15 ମିନିଟ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରଖିଦିଅନ୍ତି ଏବଂ ଶୋଇବା ପୂର୍ବରୁ ତାକୁ ପିଅନ୍ତି ତେବେ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ଉପକାର ମିଳିବ। ଥଣ୍ଡା ଜନିତ, କାଶ ଜନିତ, କଫ ଜନିତ ସବୁ ସମସ୍ୟାରୁ ଆପଣ ମୁକ୍ତି ପାଇପାରିବେ। ପଞ୍ଚମ ଓ ଶେଷ ଟିପ୍ସଟି ଆପଣଙ୍କୁ କହୁଛି, ଲୁଣ ପାଣି ଏକ ବହୁତ ଉପକାରୀ ଜିନିଷ ଯେଉଁଟାକି କୀଟାଣୁ ଏବଂ ସଂକ୍ରମଣରୁ ଆମ ଶରୀରକୁ ବହୁତ ପ୍ରକାରରେ ଦୂର କରିଥାଏ। ଲୁଣ ପାଣିଟା ବହୁତ ଶରୀର ପାଇଁ ଉପକାରୀ। ଉଷୁମ ପାଣିରେ ଲୁଣ ଫେଣ୍ଟି ପ୍ରତିଦିନ 2-3 ଥର ଯଦି କୁଳୁକୁଳୁ କରନ୍ତି ତେବେ କଫ ସମସ୍ୟା ଦୂର ହୋଇଥାଏ। ଉଷୁମ ପାଣିରେ ବେଶୀ ତତେଇବେନି, ଜଷ୍ଟ ଉଷୁମ କରିବେ, ସେଇଥିରେ ଯଦି 2-3 ଚାମଚ ଲୁଣ ପକାଇଦେବେ ଏବଂ ତାକୁ ଗଳ କରି ଯେପରି ଆମେ କରିଥାଉ ସେମିତି ପାଟିରେ ରଖି 2-3-4 ଥର ଖଣ୍ଡେ ଆପଣ କୁଳି କରନ୍ତୁ। ଦେଖିବେ ଆପଣ ବହୁତ ରିଲାକ୍ସ ମିଳିବ। ଆପଣଙ୍କୁ କଫ ଜନିତ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଥଣ୍ଡା ଜନିତ ସମସ୍ୟାରୁ, ଯଦି ମାଉଥ୍ ଇନଫେକ୍ସନରୁ ମଧ୍ୟ ସହାୟତା ମିଳିବ। ତ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଏ ଥିଲା ଆଜିର ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଟିପ୍ସ, ଯାହାକି ଆପଣଙ୍କୁ ଥଣ୍ଡା କଫ କାଶ ଜନିତ ଏଭଳି ରୋଗରୁ ଦୂର କରିପାରିବ, ଯାହାକି ଆପଣ ଘର ଉପଚାର କରିପାରିଲେ ପାଇପାରିବେ। ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ এই ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଥାଏ ତେବେ ନିଶ୍ଚୟ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ। ଆଜି ପାଇଁ ଏତିକିରେ ରହିଲି। ଧନ୍ୟବାଦ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।